लड़की के पास देखिए सफेद दोस्तों, कोबरा था लड़की के और पास किसान एक के पास सफेद एक कोबरा देसी था। गाय थी। किसान के लड़की पास का एक गाय, कोबरा हर रोज सफेद करोड़ों लीटर कोबरा दूध खुद देता था। और जब लड़की को गाय गर्मी दूध नहीं लगती थी तो निकाल वो लड़की इसी उसमें दूध में नहाती थी। लेकिन दूध किसान की गाह कुछ नहीं देती चल थी, जाता तो है ना। किसान गाह को घर से तो भगा देता है। गाय को भागते भगा दिया भागते जाता गाह है। को प्यास लगती है भागते तो भागते गाह कोबरा का सारा शहर दूध पी पहुंच जाती जाता है। है और जब सारा लड़की दूध देखती पी है तो जाता गाह है को तो वहां उसको से भी भगा देती है। लेकिन लड़की एक भी दिन वहां से गांव में भगा देते भयंकर हैं। बांट आती है जिसमें किसान और लड़की बाढ़ डूबने आता लगते है गाँव हैं। में, फिर तभी लड़की गाह उन दोनों को बचा लेती है। गाह को लाइक सब्सक्राइब करो।